अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई वालेकुम अस्सलाम सर। एम सो सॉरी, आई वाज अ बिट लेट। आई वाज ट्राइंग बट अनफॉर्चुनेटली देयर वाज अ प्रॉब्लम इन कनेक्टिविटी एंड आई एम हियर। सो इज दिस योर फर्स्ट क्लास आफ्टर द इंट्रोडक्शन? आई थिंक वी हैव जस्ट डन ओनली वन क्लास एंड वेयर वी हैव फाइन। ओके, सो इट्स द टाइम टू discuss about the course contents which are given in your entire advanced subsidiary level, and give me a few seconds. I want to connect myself with the other device as well. So is it possible? Let me to yes, so I'm going to share screen with you in a while. This many in the we have the just give me. Yeah, so please switch off your mic, students, as I'm going to share screen now with you. Can you see my screen now? It's blank document in front of you. Yes, sir. Yes, sir. Okay, so I'm just going to discuss you about the course contents today. What kind of questions we have to, what kind of topic we have in the class to discuss right now? So your first topic, we have to start from the cell structure and microscopy. This is your first chapter. Kya hai ye? Cell structure and microscopy. This chapter have two components. The first component, we will discuss about the detailed organelles of the cell. We will talk about two kinds of cell first of all. That is not a plant and animal cell, as you are guessing, I think, because plant and animal cell have been discussed in O level. Now here we will discuss about two kinds of cells. One is called prokaryotic cells and one is called eukaryotic cells. So the first topic we will discuss about the two kinds of cells, and then we will discuss about the different organelles in each and every cell. I mean, we will start from the mitochondria in detail, and then about the chloroplast, and then about the endoplasmic reticulum. Then we will discuss about the lysosome. We will discuss about the ribosome. We will talk about the nucleolus, and we will also talk about the nucleus, as well as the cell wall and plasma membrane, but much in detail, comprehensively. It probably takes about 2 weeks to complete this chapter. So it's a much more discussion. However, you will be provided complete notes along with the diagrams and some important past paper questions as well with the MCQs to reinforce your knowledge. So this is the first topic. And then the second part of this chapter is microscopy. In microscopy, there's a lot of discussion. Like you will discuss about the calibration. कैलिब्रेशन का मतलब होता है आप माइक्रोस्कोप को कैसे कैलिब्रेट करोगे, जिस तरह के आप लोग फिजिक्स के अंदर वर्नियर कैलिपर को कैलिब्रेट करते थे, और इसी तरह आपके पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको कैसे कैलिब्रेट करते हैं, तो माइक्रोस्कोप की भी हम दो किस्में पढ़ेंगे, लाइट माइक्रोस्कोप एंड इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। फिर उसके अंदर हम उनके दरमियान किसके बेनिफिट्स हैं, क्या नुकसान है, विच माइक्रोस्कोप इज बेटर देन द अदर वन, किसकी एडवांटेज किसके ऊपर है, उसकी डिटेल पढ़ेंगे। उसके अंदर एक प्रैक्टिकल स्किल भी होगा जिसके अंदर प्लान डायग्राम के मुतालिक पढ़ेंगे कि प्लान डायग्राम क्या होता है और इसको कैसे कंस्ट्रक्ट किया जाता है, और इसके अंदर प्रैक्टिकल के हवाले से कुछ स्किल्स होते हैं जो आपके साथ मैं भी शेयर करूंगा और सर मुस्तफ़ा भी बताएंगे आपको।
इसके अलावा इसके अंदर हम मैग्निफिकेशन और रेजोल्यूशन हमारी दो बड़े बड़े टॉपिक्स होंगे जिसके ऊपर बेतहाशा एमसीक्यूज मौजूद है आपके पास पेपर्स के अंदर. व्हाट अबाउट द मैग्निफिकेशन एंड व्हाट इज रेजोल्यूशन, इन दोनों के दरमियान फर्क क्या होगा और आप मैग्निफिकेशन को कैसे कैलकुलेट करेंगे. These are the different stories which are related to the first chapter. Got it? Should I move to the next one now? Yes, sir. Clear. Great. Now, yes. The second topic which we will discuss is called biological molecules. This is your second chapter. Biological molecules, kise kehte hain? All the molecules which are related to our lives, जो हमारी जिंदगी से related, जिस पे हमारी life dependent है, वो molecules पढ़ेंगे, जिसमें से mainly पांच molecules बड़े important है, बल्कि पांच से भी ज्यादा है, लेकिन चूंकि chapter में हम तीन पे focus करते हैं, जिसमें number एक पे आता है carbohydrates, number two पे आता है lipids, number three पे आता है proteins, और नंबर फोर्थ पे आता है वाटर. ये चार चीजें हैं जो आप इस चैप्टर के अंदर डिटेल में पढ़ेंगे. इसके साथ साथ एक और बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल भी है जिसका नाम है न्यूक्लिक एसिड, लेकिन वो अलग चैप्टर है, चैप्टर फाइव में इसको डिटेल में पढ़ेंगे. तो वो है बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल लेकिन यहाँ नहीं पढ़ेंगे. तो चार मॉलिक्यूल्स के मैंने नाम बताए, कौन कौन, वो नाम जरा रिपीट कर देंगे. शाबाश, कौन कौन से बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स पढ़ेंगे? कार्बोहाइड्रेट. शाबाश, शाबाश. लिपिड. हाँ. प्रोटीन. एंड प्रोटीन. शाबाश. और एक और भी बताया था मैंने. वाटर. एंड वाटर सर. बच्चों, इन चारों में से तीन ऑर्गेनिक है और इन एक इनऑर्गेनिक है. कौन इनऑर्गेनिक है? वाटर सर. शाबाश. वाटर इनऑर्गेनिक है. बिल्कुल ठीक कह रहे हो, वाटर इनऑर्गेनिक है. तो ये चार चीजें हम डिटेल में पढ़ेंगे और ये चार चैप्टर, चार चीजें पढ़ने के बाद आपका चैप्टर हो जाएगा क्लोज. लेकिन काश ये इतना आसान होता, क्योंकि इसके अंदर हर कंपोनेंट को बहुत डिटेल में पढ़ना होगा, हर एक मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर, उनके डिफरेंट काइंड्स, उनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, उनकी कंडेंसेशन, उनकी हाइड्रोलिसिस, उनकी बॉन्ड एनर्जी, ये सब कुछ हम उसके अंदर डिटेल में पढ़ेंगे. बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल. जी बेटा. Sir, I was asking ki like is chemistry and bio going to be more involved with each other in like the whole syllabus or is just this chapter? अच्छा, बड़ी मजेदार बात. आपका नाम क्या है? अहमद अफजल. सर, अहमद अफजल, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है. लगता है मेरा और आपका दिमाग एक साथ चलता है. मैं अभी आपको इस चीज का जवाब देने वाला था लेकिन आपने पहले क्वेश्चन ही किया. तो बेसिकली आपको ये लगेगा जब आप ये चैप्टर पढ़ रहे होंगे तो आपको ऐसा लग रहा होगा जैसे मैं केमिस्ट्री पढ़ रहा हूँ, बिल्कुल बायो केमिस्ट्री पढ़ रहा हूँ. अच्छा, ए लेवल्स के अंदर एक खास बात ये होती है कि आपको हर सब्जेक्ट के अंदर हर एक सब्जेक्ट नजर आएगा. बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं बताऊँ, आपको कभी लगेगा कि मैं केमिस्ट्री पढ़ रहा हूँ बायो के अंदर, कभी आपको लगेगा मैं फिजिक्स पढ़ रहा हूँ, कभी आपको लगेगा मैं स्टैट्स पढ़ रहा हूँ. तो ये सारी चीजें आपको बायो में मिलेगी. अब आप हैरान होंगे कि बायो में स्टैट्स का क्या रोल है या बायो में फिजिक्स का क्या रोल है, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा कि इसका बहुत बड़ा रोल है. आगे आप पढ़ेंगे ड्यूअल नेचर ऑफ लाइट पढ़ेंगे, ठीक है? तो दैट्स व्हाई, यही तो वजह है कि हम कहते हैं कि ए लेवल कॉम्प्रिहेंसिवली काफी डिफिकल्ट होता है एज कम्पेयर टू ओ लेवल, बिकॉज ओ लेवल मींस ऑर्डिनरी लेवल एंड ए लेवल मींस एडवांस लेवल ऑफ कोर्स. तो बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स के अंदर ये चार चीजें आप पढ़ेंगे और इसकी पूरी बायोकेमिस्ट्री हम डिस्कस करेंगे, ठीक है? अगले टॉपिक पे चले. राइट, अगला टॉपिक हमारा होगा बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन्स एंड सेलुलर ट्रांसपोर्ट. ट्रांसपोर्ट, अच्छा, नाम से जाहिर है, इस टॉपिक को जरा गौर से देखें. पहले चैप्टर की तरह इस चैप्टर की भी दो हिस्से हैं. पहला हिस्सा बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन्स और दूसरा हिस्सा सेलुलर ट्रांसपोर्ट. बेटा, बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन्स, देखो मेम्ब्रेन्स प्लूरल है मेम्ब्रेन का, यानी सेल के अंदर सिर्फ एक मेम्ब्रेन नहीं होता जिसको आप प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हो, और भी बहुत सारे मेम्ब्रेन होते हैं. मसलन न्यूक्लियस का अपना मेम्ब्रेन है, माइटोकॉन्ड्रिया का अपना मेम्ब्रेन है, क्लोरोप्लास्ट का अपना मेम्ब्रेन है, लाइसोसोम का अपना मेम्ब्रेन है,
पेक्यूल को जिसको टोनोप्लास्ट कहते हैं, अपना मेम्ब्रेन है। तो इस चैप्टर के अंदर मेम्ब्रेन्स की केमिकल कॉम्पोजिशंस पढ़ेंगे कि मेम्ब्रेन किस चीज से बनी है और ये किस तरह परमिएबल होती है मुख्तलिफ पार्टिकल्स के लिए, किस कौन से पार्टिकल उसको अलाउ करता है, कौन से पार्टिकल को अलाउ नहीं करता, इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्यों हम कहते हैं कि मेम्ब्रेन ये चीज पास हो सकती है ये पास नहीं हो सकती। तो इसकी डिटेल समरी और डिटेल स्ट्रक्चर हम बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन्स के अंदर पढ़ेंगे। यानी इस पे हर मेम्ब्रेन को हमने अलग अलग नहीं पढ़ना, मेम्ब्रेन की कॉम्पोजिशन, अगरचे मेम्ब्रेन बहुत सारे हैं लेकिन इनकी जो केमिकल कॉम्पोजिशन है वो सेम है हर जगह, तो इसलिए हम एक ही मॉलिक्यूलर मेम्ब्रेन का पूरा स्ट्रक्चर पढ़ेंगे जिसको हम फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के नाम से जानते हैं। आगे हम पढ़ेंगे इसको क्या मतलब है, ये इसका एक पार्ट हो जाएगा इस चैप्टर का। ठीक है, इस चैप्टर का जो दूसरा पार्ट है सेलुलर ट्रांसपोर्ट, इसमें हम नाम को देखें, नाम से जाहिर है ट्रांसपोर्ट तो आप जानते हैं मॉलिक्यूल्स का एक जगह से दूसरी जगह जाना, लेकिन सेलुलर का मतलब है अक्रॉस द मेम्ब्रेन, यानी सेल के अंदर जाना पार्टिकल का या सेल से बाहर आना। तो मुझे जरा कुछ नाम बता सकते हो, क्या नाम है उन प्रोसेस का जिसके थ्रू कोई चीज सेल के अंदर जा रहा हो, कोई एक नाम? डिफ्यूजन, ऑस्मोसिस, ट्रांसपोर्ट। यार तुम लोग तो बड़े काबिल हो माशाल्लाह, पूरी तैयारी करके आए हो, ग्रेट, बड़ा सही आंसर दिया। सेलुलर ट्रांसपोर्ट में हम क्या पढ़ेंगे, डिफ्यूजन पढ़ेंगे, ऑस्मोसिस पढ़ेंगे, एक्टिव ट्रांसपोर्ट पढ़ेंगे, और एक नई चीज इसमें ऐड होगी ए लेवल में जिसको कहते हैं बल्क ट्रांसपोर्ट। तो बल्क ट्रांसपोर्ट भी नई चीज नहीं है, आपने शायद इसका नाम सुना होगा ओ लेवल में, फेगोसाइटोसिस का नाम सुना होगा। तो यहाँ हम ए लेवल में इसको कहेंगे एंडोसाइटोसिस एंड एक्सोसाइटोसिस, ये भी हमने सब कुछ पढ़ना होगा इस चैप्टर के अंदर, और बल्क ट्रांसपोर्ट भी इसके साथ हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये इस चैप्टर का हिस्सा हुआ, और ये तीनों चैप्टर्स तकरीबन अगर आप मुझसे पूछें लेंथ वाइज तो बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल शायद थोड़ा ज्यादा टाइम लेता है, उसके बाद सेल स्ट्रक्चर एंड माइक्रोस्कोपी, और उसके बाद बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन एंड सेलुलर ट्रांसपोर्ट। बल्कि मैं कहूंगा सेल स्ट्रक्चर एंड माइक्रोस्कोपी और बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन दोनों तकरीबन 2.5 वीक्स लेंगे, मतलब 2.5 ईच, मतलब 5 वीक्स ये दोनों चैप्टर्स लेंगे, जबकि बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल शायद आपके ये भी शायद 2.5 वीक्स लेगा, बराबर ये होता है, या 3 वीक्स ले लेगा ज्यादा से ज्यादा। तो इसका मतलब है ये अगर आप 8 वीक्स लगा लेते हैं तो ये समझ लो कि ये तकरीबन आपके 2 महीने ये 3 टॉपिक्स ले सकते हैं। हम कोशिश करेंगे इसको जल्दी खत्म करने की। ठीक है, चलिए जी नेक्स्ट की तरफ मूव करें आप। चलिए मैं कुछ इशारे दे रहा हूँ। चौथा टॉपिक जो है वो आपका फेवरेट चैप्टर है, जो कि आप ओ लेवल्स में भी पढ़ते थे और बड़ा मशहूर नाम है जिसके बगैर जिंदगी मुमकिन नहीं है जी, एंजाइम्स। वेरी गुड, ये आ गया आपका जनाब एंजाइम्स, चौथा चैप्टर। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये चैप्टर थोड़ा सा फंसी है एज लेवल में, इसके क्वेश्चन थोड़े से गड़बड़ आते हैं और एग्जामिनर इस पर बहुत खेलता है बच्चों के साथ, इसके अंदर थोड़ी सी कन्फ्यूजन है। मतलब कन्फ्यूजन से मुराद ये है कि टॉपिक थोड़ा सा डिफिकल्ट है, उसके लिए रिसोर्सेज पढ़ने पड़ते हैं, क्योंकि इसके अंदर हमने इनहिबिटर्स पढ़ने पड़ते हैं और उसकी काफ़ी एप्लीकेशंस होती हैं। तो चैप्टर्स बज़ाहिर इतना बड़ा नहीं है लेकिन इसके अंदर भी मच मोर डिटेल शामिल है। सो एंजाइम्स ये 4 टॉपिक हो गए। पाँचवा टॉपिक जिसकी तरफ हम मूव करेंगे वो है बेसिकली, उसका नाम तो आपके बुक में दिया गया होगा, जेनेटिक कंट्रोल। लेकिन इसको आप जेनेटिक्स मत समझ लीजिएगा, ये जेनेटिक नहीं है, बल्कि इसके अंदर फर्दर 2 टॉपिक हैं। ये चैप्टर बड़ा है और इसके 2 एस्पेक्ट्स हैं, 2 कंपोनेंट्स हैं इस चैप्टर के। तो वो कौन कौन से हैं मैं इसके साथ आपको बताता चलूं। एक तो इसके अंदर जो टॉपिक शामिल है, मैं इसको थोड़ा सा स्पेसिफाई करूँ और इसको मैं ज़रा रेड से शुरू करूँ, वो है आपका स्ट्रक्चर, सॉरी स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए। तो पहला कंपोनेंट इसका क्या हुआ, स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए हुआ, स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए, ये इसका पहला कंपोनेंट है। और इसके साथ इसका जो दूसरा कंपोनेंट है वो क्या है वही बता देता हूं। दूसरा है इसका प्रोटीन सिंथेसिस। तो ये है आपका 5वां चैप्टर।
जेनेटिक कंट्रोल, जिसमें आपने दो सब टॉपिक पढ़ने हैं, स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए और दूसरा प्रोटीन सिंथेसिस। तो डीएनए क्या है? बेसिकली न्यूक्लिक एसिड है। याद होगा मैंने थोड़ी देर पहले क्या कहा था, बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स के अंदर न्यूक्लिक एसिड भी एक बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल है, लेकिन न्यूक्लिक एसिड हम वहां नहीं पढ़ते बल्कि इसको हम यहां पढ़ते हैं। और न्यूक्लिक एसिड किस चीज को कहते हैं? दो चीजों को कहते हैं, डीएनए को और आरएनए को। दोनों डीएनए और आरएनए क्या चीज है? न्यूक्लिक एसिड है। न्यूक्लिक का मतलब न्यूक्लियस और एसिड का मतलब इसकी प्रॉपर्टीज एसिडिक होती है। ये मॉलिक्यूल है और ये न्यूक्लियस के अंदर होता है। यानी क्रोमोसोम्स हो गया, जीन्स हो गए, ये सब डीएनए से बने होते हैं। सो डीएनए का स्ट्रक्चर हमने डिटेल में पढ़ना होगा और उसके बाद हमें ये पढ़ना पड़ेगा कि एक जीन एक प्रोटीन को कैसे कोड करता है। बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही मजेदार किस्म का ये टॉपिक है जिसको हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे, जिसके अंदर ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन का पूरा प्रोसेस होगा कि किस तरह एक पॉलीपेप्टाइड बनता है, एक पॉलीपेप्टाइड की सिंथेसिस किस तरह होती है। तो ये होगा आपका पांचवा चैप्टर। और इसी के साथ जब हम आगे आएंगे तो इसका मतलब है यहाँ पे आपका हो जाएगा, एक चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, यहाँ पे आपका हो जाएगा जनाब, क्या चीज गैस करे? यहाँ पे आपका आ जाएगा मिडियर एग्जाम। तो ये जो सिलेबस होगा ये हम मिडियर में कंप्लीट करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, ये है मिडियर का, लेकिन हमारी कोशिश होती है कि हम एक टॉपिक इसके साथ और पढ़ ले तो ज्यादा बेहतर हो जाता है, लेकिन थोड़ा मुश्किल होता है, कोशिश होती है। बहरहाल अगर हो गया तो वेल एंड गुड, नहीं हुआ तो फिर नहीं हो सकेगा। सो अब हम जब फाइनल ईयर में आएंगे तो अब आपका पहला टॉपिक जब हम शुरू करेंगे वो कहलाएगा सेल साइकिल। सेल साइकिल में हम क्या पढ़ते हैं? सेल साइकिल के अंदर हम पढ़ते हैं कि एक सेल्स अपनी पूरी साइकिल को कैसे कंप्लीट करता है, डिवीजन कैसे होती है। यानी आप सिंपल माइटोसिस की बात करते हो, माइटोसिस को हम काफी डिटेल में पढ़ेंगे, इसके डिफरेंट स्टेप्स पढ़ेंगे कि माइटोसिस के अंदर एक सेल्स किस तरह डिवाइड होता है, डीएनए कैसे डबल हो जाता है, एक सेल से दो सेल्स कैसे बन जाते हैं, डिफरेंट स्टेजेस है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टेलोफेज एंड सो ऑन। पूरा प्रोसेस हम सेल साइकिल के अंदर इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। इसके अंदर फिर हम डिफरेंट सेल्स पढ़ेंगे, जैसे कि स्पेशलाइज सेल्स क्या होते हैं, स्टेम सेल्स क्या होते हैं, और इसके अंदर हम टीलोमर्स की कहानी पढ़ेंगे। टीलोमर्स बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आप इसको पढ़ेंगे। कैंसर पढ़ेंगे इसके अंदर, कैंसर का भी इसके गहरा ताल्लुक है, क्योंकि कैंसर जो है वो ट्यूमर से बनता है और ट्यूमर बेसिकली अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन से होता है। तो सेल साइकिल को भी इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। चले नेक्स्ट पे अब जाते हैं। तो अगला टॉपिक आपका होगा गैसियस एक्सचेंज, और गैसियस एक्सचेंज का दूसरा नाम होता है ब्रीथिंग। शाबाश, यानी इसके अंदर हम ये पढ़ेंगे पूरा जो हमारा ब्रोंकियल ट्री है उसको हम डिस्कस करेंगे, ट्रैकिया, ईसोफेगस, सॉरी ट्रैकिया, ब्रोंकस, ब्रोंकाई, ब्रोंक्यूल, रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल, टर्मिनल ब्रोंक्यूल, एल्वेलॉय, ऑल दीज थिंग्स विल बी डिस्कस इन डिटेल। सो इन दिस चैप्टर, उसके बाद हम एक चीज और पढ़ेंगे इसके अंदर, पता क्या है, इस चैप्टर के अंदर भी ज्यादातर जो आपके एग्जाम में प्रैक्टिकल आता है, स्लाइड आता है, वो इस चैप्टर से आता है, क्योंकि इसके अंदर या तो स्लाइड बना होगा ट्रैकिया का या ब्रोंकस का या ब्रोंक्यूल का या एल्वियस का, उसके डिफरेंट टाइप्स ऑफ टिश्यूज आपको याद करने होते हैं कि किस किस्म का टिश्यू है वो, एल्वियस के अंदर कौन से टिश्यू है, ट्रैकिया के अंदर कौन से टिश्यू है, तो ये सारी चीजें आपने गैस एक्सचेंज के अंदर डिस्कस करना। तो प्लस इसके अंदर आपने एल्वियस के अंदर जाके डिटेल में एल्वियस का स्ट्रक्चर पढ़ेंगे और उसमें आप बताएंगे कि रेसिडुअल एयर क्या होती है, अब आपने ये लंग कैपेसिटी का एक टॉपिक पढ़ा था ओ लेवल में, तो उसको ज्यादा डिटेल में यहाँ पढ़ेंगे। ब्रीथिंग मैकेनिज्म पढ़ेंगे, पल्मोनरी आर्टरीज, पल्मोनरी वेन के अंदर ब्लड की जो एब्जॉर्प्शन या रिलीज होती है वो कैसे होती है, पार्शियल प्रेशर क्या होता है, ये सब कुछ आप इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे, ठीक हो गया जी। अच्छा, उसके बाद एक और टॉपिक की तरफ हम मूव करेंगे और मेरा ख्याल है कि ये टॉपिक आप सब लोगों का बहुत फेवरेट चैप्टर होगा, और वो क्या हो सकता है?
ट्रांसपोर्टेड प्लांट्स आप लोगों का फेवरेट है या नहीं है, सच बोलना है? नो आप सर सर एक्सपेरिमेंट्स वाइज यस। अच्छा चलो गुड, बट मेजोरिटी स्टूडेंट्स मुझे कहते हैं कि सर ये चैप्टर जो है ना हमारे लिए बुखार है। बला है सर। देखा, सो कुछ बच्चे कहते हैं कि ये बुखार है हमारे लिए, हमें मजा नहीं आता इस टॉपिक में, लेकिन इंशाल्लाह ताला इसको हम बहुत मजेदार बनाएंगे, डोंट वरी, बहुत कम्प्रेहेंसिव बनाएंगे, और इसमें स्पेशली जैसे भी बच्चे ने कहा कि इसके प्रैक्टिकल्स अच्छे होते हैं, तो इंशाल्लाह वो भी आपसे डिस्कस करेंगे प्रैक्टिकल्स भी, और आप इसको एंजॉय करेंगे इंशाल्लाह। ये ऐसा नहीं है जैसे कि ओरल के अंदर आपने बस पढ़ा है कि भाई वो ये रूट्स का स्ट्रक्चर है, ये लीफ का स्ट्रक्चर है, तो अ लॉट ऑफ थिंग यू विल बी स्टडी इंशाल्लाह इन दिस चैप्टर्स इंशाल्लाह। सो इट्स लाइक अ गुड चैप्टर, लेकिन इस चैप्टर की एक बात मैं बताना भूल जाऊंगा, अभी बता देता हूँ, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स का जो चैप्टर है ना, आपको पसंद हो या ना हो, आपकी एग्जामिनर का ये फेवरेट चैप्टर है। पता है मैं क्यों कह रहा हूँ? अगर आप अपना पेपर वन खोले तो पेपर वन में से इस चैप्टर से 4 MCQs आते हैं, ये बता देता हूँ, 4 MCQs इस चैप्टर से सिर्फ, और पेपर टू में भी इसका कम से कम 8 से 10 मार्क का क्वेश्चन लाजमी होता है, बल्कि बाज़ औक़ात जब आप पेपर टू खोलते हैं तो पहला क्वेश्चन ही ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स का होता है। इट्स लाइक अ फेवरेट चैप्टर ऑफ योर एग्जामिनर, इसलिए मजबूरन आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना होगा। ठीक है जी, चलिए जी, अब सही मानों में जो आप लोगों का फेवरेट चैप्टर है वो है ट्रांसपोर्ट इन इन ह्यूमन। ये आपको मजा आएगा कि हाँ यार ये चैप्टर है, और बाकी ये भी इंटरेस्टिंग होगा। इसके ये चैप्टर पढ़ने के बाद मैं आपसे कहूंगा कि बेटा आप लोग 10-20% डॉक्टर बन गए हैं, क्योंकि इसकी वजह ये है कि ट्रांसपोर्ट इन ह्यूमन में मैं आपको बताऊंगा कि ECG किस तरह काम करती है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम जिसे कहते हैं, ECG जो हम हॉस्पिटल में निकालवाते हैं। तो इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आप कम से कम इस काबिल हो जाएंगे कि किसी बंदी की ECG देख के उसको बता देंगे कि आपको कहीं हार्ट अटैक हुआ है या नहीं हुआ है। दैट्स इंटरेस्टिंग। अच्छा, साथ में आप पेस मेकर पढ़ेंगे कि जो कि हार्ट को पेस प्रोवाइड करता है, किस तरह काम कर रहा है, किस तरह चीजें डेवलप कर रहे होते हैं, और इसके साथ साथ आपको डबल सर्कुलेटरी सिस्टम एक बार फिर डिटेल में पढ़ाया जाएगा, और ब्लड वेसल्स और लिम्फ हीमोग्लोबिन वगैरह सब कुछ इंशाल्लाह ताला चैप्टर के अंदर आप कवर अप करेंगे। ठीक है, उसके बाद हम मूव करेंगे एक और टॉपिक की तरफ, और वो है इन्फेक्शियस डिजीजेस। इन्फेक्शियस डिजीज तो आजकल वैसे भी हमारे पीछे एक पड़ी है जो हमारा पीछा नहीं छोड़ रहा है, जिसकी वजह से हम एक दूसरे की शक्ल नहीं देख पा रहे हैं और दूर देख के एक दूसरे को पढ़ा रहे हैं, दैट इज कोरोना। सो हम जो इन्फेक्शियस डिजीज पढ़ रहे हैं वो यूजुअली 6 डिजीज है जो इस चैप्टर का हिस्सा है, जिसमें 4 डिटेल में है और 2 को थोड़ा सा प्रिलिमिनरली हम ले पढ़ लेते हैं। इन 4 में से हम पढ़ते हैं कॉलरा, कॉलरा के साथ साथ हम पढ़ते हैं टीबी, टीबी के साथ पढ़ते हैं एड्स, और एड्स के साथ पढ़ते हैं जनाब एक और थी, चौथी डिजीज कौन सी थी, कॉलरा हो गया, टीबी हो गया, हाँ मलेरिया। तो 4 हो गए, मलेरिया, टीबी, कॉलरा, एड्स, ये 4 हम डिटेल पढ़ेंगे। इसके अंदर बताए जाएंगे कि ये इन डिजीज की सिम्टम्स क्या है, ये डिजीज का जो एजेंट है वो कौन है, ये जो डिजीज है इनका इनक्यूबेशन पीरियड कितना है, ये डिजीज जो है वो ट्रांसफर कैसे होती है, सोर्स मीडियम क्या है इसका, कौन से कंट्री में ज्यादा पाए जाते हैं, क्या इसकी मोर्टिलिटी रेट है, ये सब आप हर एक डिजीज का पढ़ेंगे। फिर इसके साथ 2 डिजीजेस और हैं जिसमें स्मॉल पॉक्स है और मीजल है, तो इनकी थोड़ी सी हिस्ट्री भी पढ़ेंगे कि ये डिजीज क्या एरेडिकेट किए गए हैं या अभी तक मौजूद हैं, और WHO वालों का क्या रोल था इन डिजीज को वर्ल्ड से एरेडिकेट करने में। साथ साथ में आपको ये भी बताया जाएगा कि पैंडेमिक का मतलब क्या होता है, एंडेमिक का मतलब क्या होता है, और एपिडेमिक का मतलब क्या होता है, तो ये डिफरेंट टर्म्स होते हैं जो कि इन्फेक्शियस डिजीज के साथ रिलेटेड होते हैं। ठीक है जी, और उसके बाद आप जाएंगे आखिरी चैप्टर की तरफ जो है एक और इंटरेस्टिंग चैप्टर जिसका नाम है इम्यूनिटी। तो इन्फेक्शियस डिजीज के साथ साथ इम्यूनिटी का बड़ा गहरा ताल्लुक है, यानी अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग है तो आपको इन्फेक्शियस डिजीज का आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तो ये वो टॉपिक है जो कि हम फाइनल ईयर में जाके
पढ़ते हैं। अब थोड़ी सी आप लोग भी इस चीज की मैं कहूँगा विटनेस हो कि जो हमारा सेकेंड टर्म होता है वो उसका पता नहीं चलता, बहुत जल्दी गुजर जाता है, क्योंकि दिसंबर के बाद जनवरी फरवरी एग्जाम्स की जो है रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाती है, मार्च और फिर अप्रैल तक हम कहते हैं कि भाई मॉक्स की तैयारी करो, तो थोड़ा प्रेशर आता है हमारे ऊपर सिलेबस को कंप्लीट करते हुए। तो ये चूंकि मैं आज आप लोगों को कॉन्फिडेंस में ले रहा हूँ, मेरा ख्याल ये है कि अगर हम कोशिश ये करें कि मिड ईयर में हम, जैसे पिछले साल मैंने एक्सपेरिमेंट किया था, अगर हम मिड ईयर में सेल साइकिल को भी किसी तरीके से आधा भी पढ़ ले तो बहुत है। तो हम चाह रहे हैं कि हमारे पास ये जो लास्ट 5 चैप्टर है ये हम मिड ईयर 2 में, आई मीन लास्ट ईयर में, हम जो फाइनल पार्ट है आपके एग्जाम्स का उसमें ले ले तो ज़्यादा बेहतर होगा। सो दिस इज ऑल अबाउट द स्टोरी ऑफ योर curriculum of your academics and your syllabus contents in AS level. Yes, अब आपकी बारी है। चले जी, आज ओपन कचहरी है, जो भी पूछना चाहें पूछें, क्योंकि इसके बाद syllabus जब शुरू हो जाएगा फिर सिर्फ टॉपिक की बात होगी। अब स्टिल मैं आई एम वेटिंग फॉर सम स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन के तक कंप्लीट जाए। मैं ये नहीं चाहता कि किसी बच्चे का कोई टॉपिक लॉस हो, क्योंकि एक बार टॉपिक पढ़ने के बाद फिर उसको कवर करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। बताइएगा आप सब लोगों ने बुक्स ले लिए हैं? यस सर। बेटा कोशिश ये करे कि सबके पास बुक्स मौजूद हो। एक बार सिलेबस शुरू हो जाएगा तो फिर रिसोर्सेज के लिए आपके पास कुछ ऐसी चीज होनी चाहिए जिसको आप पढ़ें, क्योंकि मेरे पास नोट्स हैं लेकिन मैं बेसिकली करता ये हूँ कि मैं पूरी नोट्स एक साथ नहीं देता, जितना आप पढ़ते जाएंगे उसके हिसाब से आपको नोट्स मिलते जाएंगे, और जब चैप्टर खत्म हो जाते हैं तो पूरी कंप्लीट बुकलेट आप लोगों को मिल जाएगी। बहरहाल मैं कोशिश करूंगा कि इस बार कम अज कम शुरू का जो चैप्टर है उसके नोट्स आपको पहले ही एडवांस में डिलीवर कर दिए जाएं, और साथ में उसके पास पेपर के क्वेश्चंस भी आप अटेम्प्ट कर लें। तो इंशाल्लाह कोशिश हमारी ये होगी कि आप बहुत अच्छा रिजल्ट लेके आ जाएं। ठीक है, तो ये है वो चीजें जो हम एएस लेवल के अंदर पढ़ेंगे। आपने अगर कुछ पूछना है तो पूछिएगा, फिर मैं ऐसा करता हूँ 8-10 मिनट में आपका जो ये नया टॉपिक है इसको थोड़ा सा हम रिव्यू कर लेते हैं, शुरू कर लेते हैं सिलेबस, ताकि आपको कुछ ना कुछ आइडिया मिल जाए। तो अगर आपके जहन में कोई सवाल है, कुछ भी पूछना हो सिलेबस के मुतालिक, टॉपिक के मुतालिक, लेक्चर्स के मुतालिक, कोई या कोई आप अपने सजेशन देना चाह रहे हैं सो प्लीज़ बता दीजिएगा। अच्छा जी, चले तो फिर मैं ऐसा कर लेता हूँ, अगर आप लोगों ने कुछ नहीं पूछना तो हम टॉपिक शुरू कर लेते हैं, और मैं अभी आपके साथ इसी पेज पे ही आगे मूव कर रहा हूँ। तो हमारा जो आज का टॉपिक है वो है सेल स्ट्रक्चर। जी बेटा, जी जी बोले सर। ये मिड ईयर एग्जामिनेशंस कौन से मंथ में होंगे? दिसंबर में बेटा। ओके सर। तो सेल स्ट्रक्चर एंड माइक्रोस्कोपी बताऊंगा आपसे। असल में चैप्टर्स के पूरे नोट्स मेरे पास एक जो आईपैड है उसमें बड़े अच्छे एनिमेशंस हैं, मैं उसके थ्रू आपको समझाऊंगा। अभी आज क्योंकि टाइम भी कम है और उसको फिर कनेक्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो आज मैं थोड़ा जनरली आपको आइडिया दे देता हूँ सेल स्ट्रक्चर एंड माइक्रोस्कोपी के हवाले से। तो चलिए जी, पहले तो मुझे ये बताओ, मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ, व्हाट इज अ सेल? कौन डिफाइन करेगा इसको? शाबाश सर। द सेल यूनिट ऑफ लाइफ। सेल इज अ बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ लाइफ। ठीक है, गुड। चले एक डेफिनेशन मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, अपने साथ इसको जरा याद रखिएगा, काम आएगा आप लोगों का आगे भी लाइफ में। और इसकी जो डेफिनेशन है मैं इसको लिख रहा हूं रेड से, सेल इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ। सेल इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल, सेल इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ। अच्छा, अब इस डेफिनेशन के अंदर मैं कुछ चीजें जरा आपको हाईलाइट करूं, मैं बता देता हूं कौन कौन चीजें। एक तो यूनिट का मतलब क्या होता है, तो थोड़ा सा इसको हम हाईलाइट कर लेते हैं, अंडरलाइन कर लेते हैं। और दूसरा जो है वो है स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल
और साथ में फंक्शनल, इसका क्या मतलब है? तो इसको भी हम अंडरलाइन कर लेते हैं. अच्छा, सेल इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ. पहली बात तो यह है बेटा, यूनिट का मतलब क्या होता है? व्हाट इज यूनिट? यूनिट हम कहते हैं द फर्स्ट प्रिलिमिनरी फिजिकल क्वांटिटी विच मेजर स्टफ ऑफ एनी सब्सटेंस. यानी किसी भी चीज के स्टफ को मेजर करने के लिए जो प्रिलिमिनरी फिगर का इस्तेमाल किया जाता है, सबसे छोटा जो हमारे पास फिगर होता है वो, उसको हम यूनिट का नाम देते हैं. मसलन आप कहते हैं मैं टाइम को मेजर करना चाहता हूँ तो आप सेकंड यूज करते हो. आप कहते हैं मैं डिस्टेंस मेजर करता हूँ तो आप मीटर या सेंटीमीटर या मिलीमीटर जो भी है वो. मास मेजर करते हो तो आप ग्राम या मिलीग्राम या नैनोग्राम या किलोग्राम यूज करते हो. इसी तरह अगर आप लाइफ को मेजर करना चाहते हो, जिंदगी को, लाइफ को, तो उसका जो यूनिट है वो सेल है. मसलन आप एक आदमी आपसे पूछते हैं, बल्कि आप किसी से कह रहे हैं कि यार मैंने वहां पे एक लिविंग ऑर्गेनिज्म देखा, तो वो शख्स आपसे पूछते हैं अच्छा वो लिविंग ऑर्गेनिज्म किस किस्म का था? आप कहते हैं इट वॉज यूनिसेलुलर. तो आपके इस एक स्टेटमेंट ने उसको मुतमाइन कर दिया, वो समझ गया रे यार इसने किसी बैक्टीरिया को या किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देखा होगा. अब वो आपसे ये नहीं पूछेगा कि इसके पैर कैसे थे, इसका सर कैसे था, इसकी दुम थी या नहीं थी, क्योंकि उसको पता चल गया कि ये एक ही सेल तो देख के आया है. यूनिसेलुलर इट इज अ जस्टिफिकेशन, यानी ये किसी भी लाइफ के मुतालिक उसकी मेजरमेंट बताता है. इसलिए हम कहते हैं कि एक सेल जो है, अगर हम कहते हैं कि इट्स मल्टी सेलुलर तो फिर बात आगे बढ़ेगी. फिर हम कहते हैं कि अच्छा मल्टी सेलुलर था तो कुछ ज्यादा सेल्स थे या बहुत ही ब्रिलियंट ट्रिलियन सेल्स थे, और उसके अंदर डिफ्रेंशिएशन थे या नहीं थे, उसके बॉडी पार्ट्स कैसे थे, तो फिर वो फर्दर डिस्कशन आएगी इसके ऊपर. सो यूनिट का मतलब क्या होता है? द फर्स्ट प्रिलिमिनरी फिगर विच रिप्रेजेंट अ फिजिकल और मे बी अ बायोकेमिकल क्वांटिटी. तो यहाँ पे हमारे पास जो यूनिट है वो सेल है. मेरे ख्याल में आप लोग समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ. बात समझ आ रही है? जी सर, यस सर, क्लियर. ठीक है, उसके बाद कहते हैं कि ये यूनिट तो है, लेकिन किस चीज का यूनिट है? क्या ये किसी ऑर्गेनिज्म के मेकअप का, यानी उसके स्ट्रक्चर का यूनिट है, या उसके फंक्शन का यूनिट है? तो हम कहते हैं ये दोनों का यूनिट है. मसलन कैसे? एग्जाम्पल क्या होगा? एग्जाम्पल के तौर पे मैं कह सकता हूँ, बेटा एक बात बताओ मुझे, मसल्स, हेयर, नाखून, नेल, बोन्स, टेंडन, कार्टिलेज, ये मैंने जितने नाम लिए, इनका रोल आपके बॉडी में स्ट्रक्चरल है या फंक्शनल है? मतलब मसल्स हो गए, हेयर हो गए, टेंडन हो गया, नेल्स हो गए, ये सारे क्या है? ये आपके बॉडी का स्ट्रक्चर बनाते हैं. बोन्स, स्केलेटन, ये पूरा स्ट्रक्चरल रोल है. तो आपके मसल का सेल, आपके हेयर का सेल, आपके नेल का सेल, आपके टेंडन का, कार्टिलेज का सेल, ये सारे स्ट्रक्चरल यूनिट है लाइफ के. इसी तरह अगर मैं आपसे ये पूछूं, व्हाट अबाउट द आरबीसी, रेड ब्लड सेल, क्या रेड ब्लड सेल आपके बॉडी की स्ट्रक्चर को बनाता है या फंक्शन परफॉर्म करता है? आपको पता है कि आरबीसी का फंक्शन क्या होता है? टू कैरी ऑक्सीजन या टू ट्रांसपोर्ट ऑक्सीजन टू ईच एंड एवरी सेल. तो ये खुद सेल है, लेकिन ये कैरियर है, ये ऑक्सीजन को हर एक सेल को प्रोवाइड करता है, ट्रांसपोर्ट करता है. इसलिए हम कहते हैं कि इसका जो रोल है वो फंक्शनल है. इसी तरह वाइट ब्लड सेल की मिसाल लो, वाइट ब्लड सेल की मिसाल लो, तो उसका काम क्या है? स्टैंडिंग आर्मी ऑफ द बॉडी, डिफेंस सिस्टम, इम्यूनिटी में उसका रोल है, तो इसका भी फंक्शनल रोल है. इसी तरह आप न्यूरॉन की मिसाल लो, वो एक कांटेदार शक्ल देखी होगी आप लोगों ने ओ लेवल के अंदर, न्यूरॉन का स्ट्रक्चर, मोटर न्यूरॉन और फलाना फलाना कोऑर्डिनेशन के अंदर. तो ये जो न्यूरॉन्स थे, इनका काम क्या है? नर्व कम्युनिकेशंस प्रोवाइड करना, मसल्स और ब्रेन के दरमियान कोऑर्डिनेशन बनाना, तो इनका भी मेजर रोल जो है वो फंक्शनल है. तो इसी तरह हम कहते हैं कि सेल जो है उसका रोल सिर्फ स्ट्रक्चरल नहीं होता बल्कि फंक्शनल भी होता है. तो ये एक कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशन हो गई कि सेल इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ. क्लियर है बेटा सबको? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? चले जी, ओके, ग्रेट. अब हम ये कहते हैं कि थोड़ा सा आगे बढ़ लेते हैं, और हम कहते हैं कि देयर आर टू काइंड्स ऑफ सेल्स.
कौन कौन से हैं? प्रोकैरियोटिक सेल, यूकेरियोट एंड यूकैरियोटिक सेल. ठीक है जी, याद रखिएगा. अच्छा, मैं थोड़ा सा पहले इसको क्लासिफाई करूं कि ये दोनों कौन कौन से हैं. याद रखो, दुनिया में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, बैक्टीरिया से लेके एलिफेंट तक, सब मिला के प्लांट्स, एनिमल्स, इंसेक्ट्स, मैमल्स, बर्ड्स, जो भी चीजें हैं, सारे जो भी लिविंग चीज है, सबको मिला के, इसमें सिर्फ एक ग्रुप ऐसा है जो कि प्रोकैरियोटिक है, और वो है बैक्टीरिया. बाकी जितनी भी हैं, ऑल आर यूकैरियोटिक हैं. तो आप कह सकते हैं ऑल अदर ऑर्गेनिज्म एक्सेप्ट बैक्टीरिया. तो बैक्टीरिया के अलावा जो भी जिंदा चीजें हैं वो सारे के सारे यूकैरियोटिक सेल है. अलबत्ता एक चीज ऐसी है जो न प्रोकैरियोटिक है और न यूकैरियोटिक है. कौन है वो? वायरस. वायरस, बिल्कुल सही. वायरसेस. हाँ, वायरसेस जो है ना, बेसिकली वायरसेस सेल ही नहीं है यार. प्रोकैरियोट एंड यूकैरियोट तो बाद की बात है, वायरस सेल ही नहीं है. तो जब सेल नहीं है तो कहां है कि प्रोकैरियोट, कहां कि यूकैरियोट. वायरस को हम एक पार्टिकल समझते हैं, और हम कहते हैं कि वायरस को कुछ लोग कहते हैं कि ये जिंदा है, और कुछ लोग कहते हैं कि इट्स नॉन लिविंग. सो इट्स द बाउंड्री, इट्स अ बाउंड्री बिटवीन लाइफ एंड नॉन लिविंग थिंग्स. मैं आपको एक मिसाल देता हूं. केमिस्ट्री में जब आप लोग पीरियोडिक टेबल पढ़ते हो, तो बेटा एक बात तो बताओ, पीरियोडिक टेबल में मेटल्स और नॉन मेटल्स के बीच में एक स्टेयरकेस लाइन होती है, वहां जो एलिमेंट्स होते हैं उनको क्या नाम देते हैं? इसलिए कहते हैं कि जब आप पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता मेटेलिक प्रॉपर्टीज कम होती जाती हैं, और ये ऐसा नहीं होता कि कोई मेटल जो है वो अचानक उसके फौरन बाद नॉन मेटल आ जाएगा, नहीं, बल्कि बीच में मेटलॉइड आ जाता है. मेटलॉइड की कुछ प्रॉपर्टीज मेटल की तरह होती हैं और कुछ प्रॉपर्टीज नॉन मेटल की तरह होती हैं. इसी तरह हमारी बायोलॉजी में भी है. जब आप बायोलॉजी में क्लासिफिकेशन करते हैं, यहाँ भी एक बड़ी टेबल बनती है, तो उस टेबल में हम कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म से सिंपल ऑर्गेनिज्म की तरफ आना शुरू करते हैं. तो कॉम्प्लेक्सिटी कम होते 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 आखिर में जब हम पहुंचते हैं तो ऐसा नहीं होता कि डायरेक्टली नॉन लिविंग शुरू हो जाएगा. तो एक बाउंड्री यहाँ पर भी आती है कि जिसमें कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिसको हम कहते हैं कि इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक लाइफ लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह है और कुछ नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह है. तो वो कहलाते हैं वायरसेस. जिस तरह केमिस्ट्री में मेटलॉइड होते हैं, इस तरह बायोलॉजी में हम लोग कहते हैं वायरसेस. बात समझ आ गई सबको? यस सर, क्लियर. ग्रेट. अच्छा, अब हम एक चीज और मैं डिस्कस करूंगा, फिर हम क्लोज करेंगे इंशाल्लाह. अभी तक हमने ये पढ़ा है कि दो तरह के सेल्स होते हैं, कुछ प्रोकैरियोटिक होते हैं और कुछ यूकैरियोटिक होते हैं. हमने कहा कि सारे प्रोकैरियोट बैक्टीरिया होते हैं और बाकी सब यूकैरियोटिक होते हैं एक्सेप्ट वायरसेस. तो इन दोनों में हमने किस बेस पे फैसला किया? ये जो डिफरेंसेस हम कर रहे हैं प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में, वो क्या डिफरेंस है? तो तकरीबन 9 से 10 डिफरेंसेस में आपको बताऊंगा. अलबत्ता पेपर में 3 या 4 मार्क का इस पे सवाल आता है, तो आपके पास 10 डिफरेंसेस होंगी. तो इसका फायदा यह होगा कि आप तो आपके पास एक तो आपके पास ऑप्शन ज्यादा होगा. दूसरा फायदा यह होगा कि जब आपसे वो डिफरेंस पूछेंगे तो सवाल ऐसा नहीं होता कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्रोकैरियोट एंड यूकैरियोट या डिफरेंशिएट बिटवीन प्रोकैरियोट एंड यूकैरियोट, बल्कि वो डिफरेंट एंगल से क्वेश्चंस पूछेंगे जिसमें आपको 10 के 10 डिफरेंस याद होने चाहिए, तब आप हर क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं. तो मैं कुछ डिफरेंसेस आपके सामने रख रहा हूँ वन बाय वन. पहली बात जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो क्या है, वो ये है कि यूकैरियोटिक सेल्स हैव अ क्लियर कट या अ क्लियर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, वाइल प्रोकैरियोट
prokaryotic cells do not have nuclear membrane. अच्छा जी, आप लोगों ने ओ लेवल में ये पढ़ा था कि बैक्टीरिया के अंदर न्यूक्लियस नहीं होता, लेकिन वो चूंकि ओ लेवल में आप बच्चे थे, ओ लेवल्स में काफी चीजें ऑर्डिनरी होती है, यहाँ आपको थोड़ा इलाबोरेट करना पड़ेगा। आप कहेंगे कि बैक्टीरिया के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती, आप ये नहीं कह सकते कि न्यूक्लियस नहीं होता, क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर आपको पता है डीएनए होता है, और बैक्टीरिया के अंदर डीएनए तो है, बैक्टीरिया के अंदर डीएनए अगर है तो इसका मतलब है कि न्यूक्लियस के कंटेंट जरूर है, लेकिन न्यूक्लियर एनवेलप या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन गायब होता है। तो एक प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता, तो मैं ये कह सकता हूं कि द डीएनए ऑफ यूकैरियोटिक सेल इज enclosed by the nuclear membrane, while the DNA of prokaryotic cell is naked. नैकेट का मतलब जानते हो, एक्सपोज, जो कि नजर आ रहा होता है। तो जो बैक्टीरिया का डीएनए है वो साइटोप्लाज्म के अंदर ही पड़ा होगा, और जो कि उसको किसी मेम्ब्रेन ने कवर अप नहीं किया है। तो एक बहुत बड़ा डिफरेंस सामने आया। अच्छा, दूसरी चीज जो अब चूंकि हम न्यूक्लियस की ही बात कर रहे हैं, तो एक ये असल में दो डिफरेंसेस हो गए। आप पहले में आप कह रहे हैं कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है और नहीं है, फिर आप कहते हैं कि जो डीएनए है वो साइटोप्लाज्म के अंदर एम्बेडेड है, फ्लोट कर रहा है, जबकि वो नेकेड भी नेकेड है और यूकेरियोट के अंदर इंक्लोज हुई होती हैं। अब यहाँ एक बात मैं आपसे और पूछूंगा, क्या आप जानते हैं कि क्रोमैटिन किसे कहते हैं? थ्रेड-लाइक स्ट्रक्चर्स। क्रोमैटिन्स होते तो थ्रेड-लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, लेकिन इसकी जो केमिकल कॉम्पोजिशन है ना वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर दो चीजों का होना जरूरी है तब जाके वो क्रोमैटिन होंगे, वरना इसको आप क्रोमैटिन नहीं कह सकते। एक इसके अंदर क्या चीज होना चाहिए, डीएनए, और दूसरा इसके साथ जो है वो क्या है, प्रोटीन, हिस्टोन। शाबाश, हिस्टोन प्रोटीन्स। दो तरह के प्रोटीन जो है वो जो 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 क्रोमोसोम के अंदर प्रोटीन होता है वो हिस्टोन प्रोटीन। अगर ये दोनों चीजें मौजूद हो तो इसको क्रोमैटिन कहते हैं। अब बैक्टीरिया के अंदर डीएनए तो है, लेकिन डीएनए के साथ हिस्टोन प्रोटीन नहीं होता, तो आप क्या कहोगे, क्या बैक्टीरिया के अंदर क्रोमैटिन है या नहीं है? नो सर, नहीं है। तो आप कहेंगे यूकैरियोटिक सेल डस कंटेन क्रोमैटिन। थोड़ी सी मेरी स्पीड, एक्सक्यूज मी सर। Sure. जी बेटा, कैन यू रिपीट व्हाट इज हिस्टोन प्रोटीन्स? हिस्टोन प्रोटीन्स इज अ काइंड ऑफ प्रोटीन व्हिच आर प्रेजेंट इन द क्रोमैटिन इनसाइड द न्यूक्लियस। चाहे वो क्रोमैटिन हो, चाहे न्यूक्लियस, चाहे क्रोमोसोम्स हो, क्रोमोसोम हो या क्रोमैटिन हो, वो दो चीजों से बना होता है, दो केमिकल से बना होता है। एक केमिकल डीएनए है और दूसरा केमिकल हिस्टोन प्रोटीन है। इसको फर्दर समझाने के लिए मैं एक मिसाल देता हूँ। ये जो तस्बीह जिसपे हम पढ़ते हैं ना, हार नहीं होता, तस्बीह जो होती है जिसपे हम पढ़ते हैं, तो इसमें आपने देखा होगा कि गोल गोल बीड्स लगे होते हैं जिसपे हम पढ़ते हैं, और बीड्स के अंदर एक, आपको पता है ना, एक थ्रेड होता है, उस थ्रेड के ऊपर सारी बीड्स लगे होते हैं ना। तो आप ये समझ लो कि ये जो बीड्स है ये डीएनए है, और वो जो धागा है वो हिस्टोन प्रोटीन है। तो असल में हिस्टोन के ऊपर जो जो डीएनए है ना, वो हिस्टोन के साथ जुड़े होते हैं, वो इसको कॉम्पैक्ट बनाने में हेल्प कर रहा होता है। तो यूकैरियोटिक सेल्स डस कंटेन क्रोमैटिन, हाउएवर बैक्टीरिया या प्रोकैरियोटिक आप लिख सकते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल कंटेन ओनली डीएनए, सो क्रोमैटिन
chromatin remains absent in prokaryote. ठीक हो गया. तो प्रोकैरियोट्स के अंदर क्या चीज एब्सेंट है? क्रोमैटिन नहीं है. तो अभी तक आपने तीन चीजें जो आपके सामने आ रही है वो आपने पढ़े. एक आपने ये पढ़ा कि जो प्रोकैरियोट है उसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन गायब होती है. फिर आपने पढ़ा कि डीएनए जो है वो एक्सपोज होती है, नेकेड होती है बैक्टीरिया के अंदर, जबकि यूकैरियोट के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर, एनवेलप के अंदर छुपी हुई होती है. फिर आपने पढ़ा कि यूकैरियोट के अंदर जो है वो क्रोमैटिन्स मौजूद होते हैं, और क्रोमैटिन्स का मतलब होता है बोथ डीएनए एंड प्रोटीन, जबकि प्रोकैरियोट के अंदर सिर्फ और सिर्फ डीएनए होता है, क्रोमैटिन नहीं होते, सॉरी सिर्फ डीएनए होता है, हिस्टोन प्रोटीन नहीं होता. इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर क्रोमैटिन एब्सेंट है. ठीक है, तो मैं इसको पॉइंट भी दे सकता हूँ, बुलेट्स में देता हूँ ताकि आपको समझ में आते जाएं चीजें आसानी से. तो ये तीन पॉइंट्स आपके सामने आ गए. अच्छा, उसके बाद हम एक और पॉइंट जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये है कि इन प्रोकैरियोट देयर इज नो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स. ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है. यानी ये तो आपने सिर्फ न्यूक्लियस की बात की ना, न्यूक्लियस के अलावा कोई भी ऐसा ऑर्गेनेल जिसका मेम्ब्रेन हो वो बैक्टीरिया के अंदर नहीं हो सकता. बड़ी इंपॉर्टेंट बात. यानी जिस मेम्ब्रेन का, और अब आपको कैसे पता चलेगा कि किस मेम्ब्रेन का, किस ऑर्गेनेल का मेम्ब्रेन होता है, किसका नहीं होता, ये हमारा अगला टॉपिक होगा, इस पे हम पढ़ेंगे. अब आप जरा मुझे बताएं, माइटोकॉन्ड्रिया का मेम्ब्रेन होता है या नहीं होता? Yes. तो yes, क्या वो बैक्टीरिया पे होगा? Yes, sir, होना चाहिए. नहीं होगा. No, नहीं होगा. बिल्कुल देखो, क्लियर कट मैंने लिखा है. लास्ट पॉइंट पढ़ो जरा. There is no membrane bound organelles. Bacteria prokaryote के अंदर वो organelle हो ही नहीं सकता जिसकी membrane हो. खत्म हो गई बात. तो न mitochondria होगा, न endoplasmic reticulum होगी क्योंकि उसका भी membrane होता है, न chloroplast होगी क्योंकि उसका भी membrane होता है, न कोई बड़ा vacuole होगा जिसका, इसका भी membrane होता है, न इसके अंदर nucleus clear cut होता है क्योंकि उसका भी membrane होता है. तो ये जितने ऑर्गेनेल्स होते हैं जिसके मेम्ब्रेन होते हैं वो बैक्टीरिया के अंदर एब्सेंट होंगे. सिर्फ साइटोप्लाज्म होगा, राइबोसोम होंगे क्योंकि राइबोसोम का मेम्ब्रेन नहीं होता, इसी तरह न्यूक्लियोलस होगा क्योंकि न्यूक्लियोलस का भी मेम्ब्रेन नहीं होता. ये हम आगे बताएंगे आपको कि किस मेम्ब्रेन, कौन से ऑर्गेनेल की मेम्ब्रेन होती है और किसकी नहीं होती, और किस ऑर्गेनेल की दो मेम्ब्रेन होती है, किसकी एक मेम्ब्रेन होती है. तो ये सारी बातें इंशाल्लाह ताला हम अगले टॉपिक के अंदर पढ़ेंगे. सर जी, एक क्वेश्चन है आपके. मतलब जो प्रोकैरियोट जो बैक्टीरिया होते हैं उनके पास माइटोकॉन्ड्रिया होता ही नहीं क्या? बिल्कुल नहीं होता. किसी भी बैक्टीरिया के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता. अच्छी तरह ध्यान में याद रख लो बात. तो उनकी सोर्स ऑफ एनर्जी क्या होती है? बिल्कुल ठीक बता देता हूँ. बैक्टीरिया के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया के बजाय एक और स्ट्रक्चर होता है जिसको कहते हैं मीजोसोम. आगे मैं बताऊंगा. मीजोसोम जो होता है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की फोल्डिंग होती है. जिस तरह प्लाज्मा मेम्ब्रेन होते हैं ना वो स्मूथ नहीं होता, उसके अंदर फोल्डिंग होती है. तो जिस तरह माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर क्रिस्टे होती हैं, आपने नाम सुना होगा क्रिस्टा, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर फोल्डेड मेम्ब्रेन होती है, इस तरह बैक्टीरिया का जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसके अंदर मीजोसोम होते हैं, और वो मेम्ब्रेन माइटोकॉन्ड्रिया का रोल प्ले करता है एज अ एनर्जी सोर्स. तो वहां पर एटीपीज बनते हैं क्योंकि एटीपीज बनने का जो प्रोसेस होता है वो मेम्ब्रेन के अंदर होता है. शायद आपको पता नहीं है क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा नहीं है, आगे हम पढ़ेंगे. तो एटीपी बनाने के लिए माइटोकॉन्ड्रिया नहीं बल्कि मेम्ब्रेन का होना जरूरी होता है, और वो मेम्ब्रेन यहाँ मेजोसोम का मेम्ब्रेन यूज होगा, ना कि माइटोकॉन्ड्रिया का मेम्ब्रेन. तो एक ही मेम्ब्रेन बैक्टीरिया के अंदर प्रेजेंट है जो इसका अपना प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है. गॉट इट? यस सर.
चले ठीक है। तो बेटा ये चार पॉइंट्स आज मैंने आपके सामने डिस्कस किए, इसको फर्दर इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में लेके जाएंगे। अभी चूंकि क्लास की टाइमिंग खत्म हो गई, आज आप लोगों की एक घंटे की क्लास थी फ्रॉम 12:30 to 1:30, और इसके बाद मेरी एक और जगह स्कूल पर क्लास शुरू हो रही है, सो इंशाल्लाह ताला वी विल प्रोसीड इट इन द नेक्स्ट क्लास। नाउ इट्स योर टर्न, इफ यू वांट मी टू आस्क समथिंग आई कैन स्टे यू फॉर 2 मिनट्स मोर इफ यू हैव समथिंग टू आस्क मी। So hopefully when we move on, ये सारी like terms clear और याद होती जाएंगी, like you have APP and stuff. So like अभी थोड़ा overwhelming लग गया। Sir, yes sir, yes. Sir, eukaryotic organisms में हमारे पास तीनों होंगे, membrane bound, not membrane bound and double membrane bound, तीनों होंगे। शाबाश, बिल्कुल तीनों होंगे, बिल्कुल तीनों होंगे, ठीक है। लेकिन ये भी डिपेंड करेगा कि सेल कौन सा है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर प्लांट सेल है तो उसपे क्लोरोप्लास्ट होगा, लेकिन एनिमल सेल में तो क्लोरोप्लास्ट नहीं होता। तो वो सेल्स की नीड पे डिपेंड करेगा कि उस सेल का काम क्या है। अब जैसे कोई मसल सेल है तो मसल सेल्स के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया की तादाद हद से ज्यादा होगी, क्योंकि उसका ताल्लुक एनर्जी से होता है। तो वो फिर फंक्शन के हिसाब से वेरिएबल होते हैं, लेकिन होते जरूर है यूकेरियोटिक के अंदर ये सारी चीजें। अब ये जरूरी नहीं है कि एक वक्त में सारी चीजें हो। अब जैसे मैंने बताया ना, प्लांट सेल्स के अंदर तो क्लोरोप्लास्ट होता है लेकिन एनिमल सेल में तो नहीं होता। फिर मैं आपको बताऊं, प्लांट सेल के अंदर भी क्लोरोप्लास्ट गायब होता है। कौन से सेल? अगर आप रूट्स की सेल पढ़ते हैं, क्या रूट्स की, रूट्स में फोटोसिंथेसिस होती है क्या? नहीं होती ना। तो फिर रूट्स की सेल्स के अंदर है तो प्लांट, लेकिन क्लोरोप्लास्ट नहीं है। तो फिर तो वो उसके फंक्शन के हिसाब से वेरिएबल होंगे। अभी तो हम सिर्फ प्रोकैरियोट और यूकेरियोट के बेस पे डिफरेंसेस बता रहे हैं, ठीक है। ओके सर, सर बैक्टीरिया में रेस्पिरेशन कौन से ऑर्गेनेल में होती है? माइटोकॉन्ड्रिया तो होते ही नहीं है फिर उसमें। मैंने आपसे कहा ना, बैक्टीरिया के अंदर जो रिस्पायरेशन होती है वो एनारोबिक रिस्पायरेशन होती है, और ये साइटोप्लाज्म में होती है या फिर मेसोसोम के अंदर होती है, जो कि माइटोकॉन्ड्रिया की जगह पे काम कर रहा होता है। वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की ही एक फोल्डेड पार्ट होता है। ओके ये आपको नेक्स्ट चैप्टर में इंशाल्लाह मैं आपको जब एनिमेशन दिखाऊंगा तो उसमें आप डायग्राम भी देखेंगे बैक्टीरिया का, और ये सारे स्ट्रक्चर लेबल्ड होंगे तो आपको नजर आएंगे। अनफॉर्चुनेटली आज वो मैं अपने लैपटॉप को कनेक्ट, अपना जो वो है आईपैड है उसको कनेक्ट नहीं कर सका, टाइम बहुत कम था। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में आपके साथ फिर पूरा एक मैं कोशिश करूंगा कि जिस तरह आपका ये क्या उसे कहते हैं, आप लोग एक सॉफ्ट वर्ल्ड का जो एक एनिमेटेड प्रोग्राम होता है उस पे, उसके थ्रू जिसपे स्लाइड शेयरिंग होती है उस पे भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। ओके सर, जज़ाक अल्लाह। थैंक यू वेरी मच, सी यू इन द नेक्स्ट क्लास, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़ सर।